नमस्कार दोस्तों, आपका इस पोस्ट में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि खर्राटों की समस्या से दूसरे लोग कितने ज़्यादा परेशान होते हैं। वह ठीक से नहीं सो पाते हैं और आपको भी गले से या फिर नाक की समस्या से भी काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो सकती है। इसके लिए आज हम आपको इस पोस्ट में 10 ऐसे बेहतरीन घरेलू उपायों के बारे में बताएंगे जिन्हें अपनाकर आप अपने खर्राटों की समस्या से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और घंटे के बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 1, ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून का तेल। खर्राटों से राहत पाने के लिए आप जैतून का तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी जैसे गुण पाए जाते हैं जो गले के टिश्यू में आई सूजन को कम करने में मदद करते हैं, जिसकी वजह से आपको खर्राटे की समस्या नहीं होती है और कुछ ही दिनों के अंदर आप अपने खर्राटों की समस्या में फ़र्क महसूस खुद ही करने लगेंगे। नंबर 2, सरसों का तेल। आप सरसों के तेल को हल्का गुनगुना कर लें और फिर इस तेल से अपने शरीर की पूरी मालिश करें और रोज़ाना ऐसा करने से भी आपको खर्राटे की समस्या से आसानी से छुटकारा मिल जाता है। नंबर 3, हल्दी। हल्दी में एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक, एंटी इन्फ्लेमेटरी जैसे गुण पाए जाते हैं। इसके सेवन से नाक का रास्ता साफ हो जाता है जिससे सांस लेने में आसानी होती है और खर्राटे की समस्या में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। नंबर 4, लहसुन। अगर किसी व्यक्ति को साइनस की वजह से खर्राटों की समस्या हो रही है तो उस व्यक्ति को लहसुन का सेवन करना चाहिए। लहसुन का सेवन करने से सांस लेने की प्रणाली में काफ़ी सुधार होता है और जिसकी वजह से आपको खर्राटे की समस्या नहीं होती है, तो आप लहसुन का सेवन भी कर सकते हैं। नंबर 5, छोटी इलायची। छोटी इलायची खर्राटों की समस्या से छुटकारा पाने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसको आपको हर रोज़ रात को सोने से पहले 1 गिलास पानी में इलायची डालें और उसे हल्का गर्म करें और उस पानी को आप पी लें। इसको रोज़ाना ऐसे पीने से आसानी से छुटकारा मिल जाएगा। नंबर 6, पीपरमेंट ऑयल। पीपरमेंट ऑयल में साइनस के कारण होने वाले खर्राटों से राहत दिलाने के गुण होते हैं। यह साइनस को साफ करने में मदद करता है जिससे सांस लेने में आसानी होती है और खर्राटों की समस्या नहीं होती है। नंबर 7, देसी घी। आप रोज़ाना रात को सोने से पहले घी को हल्का गर्म करके 1-2 बूंद अपनी नाक में डालें। रोज़ाना ऐसे करने से आपको खर्राटे की समस्या से बहुत ही आसानी से छुटकारा मिल जाएगा। नंबर 8, बिच्छू बूटी। बिच्छू बूटी खर्राटों की समस्या से छुटकारा दिलाने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसके लिए आप 1 चम्मच बिच्छू बूटी पानी में गर्म करें और उसे 5 मिनट बाद छान कर रात को सोने से पहले पी लें। ऐसा करने से भी आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। नंबर 9, शहद। शहद खर्राटों का उपचार करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो नाक से सूजन को कम करने में मदद करते हैं। इस वजह से आपको सांस लेने में आसानी होती है और खर्राटों की समस्या धीरे धीरे ठीक होने लगती है। नंबर 10, भाप। खर्राटों का घरेलू उपाय भाप से भी किया जा सकता है। कभी कभी नाक में कंजक्शन के कारण भी खर्राटे आने लगते हैं। ऐसे में आप भाप लें। भाप लेने से आपकी नाक आसानी से खुल जाएगी, आपको अच्छी सांस आएगी और खर्राटों की समस्या धीरे धीरे ठीक होने लगेगी। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी हमें अपने कमेंट्स में ज़रूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और अपने दोस्तों को व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त और रिश्तेदार भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें और जिन लोगों को खर्राटों की समस्या है उनको ये ज़रूर शेयर करें।